रात के बारा बच कर एक मिनिट आप सुन रहे हैं आकायश वानी मुंबई का एफ एम रेंबो 17.1 मेगा हट्स पर रेंबो रिवाइन में फिर एक बार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं मैं हूं मंदार रेंबो का है प्रसारन आप आकायश वानी मुंबई के मिडियम वेव 1042 किलो हट्स के डिजिटल रिसीवर यानिकी डियारेम पर भी सुन सकते हैं हुसन वाले तेरा जवाब नहीं कोई तुझ सा नहीं हजारों में हुसन वाले तेरा जवाब नहीं तु है सी कली जो बुल्शन में साथ अपने बहार लाई हो तु है सी किरन जो रात ढले चांदनी में नहा के आई हो ये तेरा नूर ये तेरे जल्वे जिस तरा चांद हो सितारों में हुसन वाले तेरा जवाब नहीं तेरी आंकों में ऐसी मस्टी है जैसे चलके हुए हो पर माने तेरे होटों पर वो खमोशी है जैसे बिखरे हुए हो अप साने तेरी जुल्वों की ऐसी रंगत है जैसे काली घटा बहारों में हुसन वाले तेरा जवाब नहीं तेरी सूरत जो देख ले शायर अपने शेरों में ताज़गी भर ले एक मुसाविर जो तुझ को पा जाए अपने खाबों में जिंदगी भर ले नगम अगर ढूंग ले अगर तुझ को दर्द भर ले वो दिल के तारों में हुसन वाले तेरा जवाब नहीं कोई तुझ साथ नहीं हजारों में हुसन वाले तेरा जवाब नहीं ला जवाब गाने मुहमद रफी साब के गाने हम सुन रहे हैं रेनबो रिवाइन में आकाश वानी मुंबल के एफम रेनबो पैर मंदार के साथ फिल्म घराना का गेत मुहमद रफी का गाया शकिल बदाविनी का लिखा संगित्था रवी का दुलारी का सुहानी रा ढ़ल चुकी गाने के बाद मुहमद रफी ने कभी पीछे मुड कर नहीं देखा साथ के दशक में तब के मशूर नायकों की आवाज बने मुहमद रफी पारश्व गायन के अपने लंबे करियर में उन्होंने हजारों गाने गाए इनमें फिल्मी गाने भी थे और गैर फिल्मी गाने भी उन्होंने हिंदी के अलावा मराठी, तिल्गू और पंजाबी में भी गाने गाए मुहमद रफी को मिले सम्मानों को देखे तो उन्हें छे बार फिल्म फियर पुरुसकार से सम्मानित किया गया ये पुरुसकार उन्हें पहली बार मिला 1960 में फिल्म थी शौदवी का चांद और गित था ये संगित का रवी के संगित में शक्लिल बदाविनी का लिखा चौदवी का चांद हो या अफताब हो जो भी हो तुम खुदा की पसम ला जवाब हो चौदवी का चांद हो या अफताब हो जो भी हो तुम खुदा की पसम ला जवाब हो जोदवी का चांद हो जुल पे हैं जैसे कांदों पे बादल जुके हुए आंके हैं जैसे मैं के प्याले भरे हुए मस्ती है जिसमें प्यार की तुम वो शराब हो चौदवी का चांद हो चेहरा है जैसे जीलु में हस्ता हुआ कवल या जिन्दगी के साथ पे छेडी हुई घदल जाने बहर तुम किस शायर का खौब हो जोदवी का चांद हो होटों पे खेलती है तबसुं की बिजलियां सजदे तुमारी राह में करती है कह कशां दुनिया ए हुसन ए इश्क का तुम ही शबाब हो जोदवी का चांद हो या अफताब हो ये राते फिर से आएंगी और चली जाएंगी गुन गुनाते लभू में जिन्दगी ठहर जाएगी गुजरे हुए कल की यादों से रूबरू करवाएंगी फास्ट फोवर्ड जिन्दगी को फिर से रिवाइंड कराएगी रेन्बो रिवाइंड हर रात ग्यारा से देर रात दो बजे तक सिर्फ 107.1 FM रेन्बो पर म्यूजिकली यॉर्स मेरे महबूब तुझे मेरी महबत की पसं फिर मुझे नर्ग सी आँखों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरी मुहबत की कसं भूल सकते नहीं आँखें वो सुहाना मन्जर जब तेरा हुसन मेरे इश्क से तक राया था और फिर राह में दिखरे थे हजारों नगमे मैं वो नगमे तेरी आवाज को दे आया था साजे दिल को उन्हीं गीतों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरी मुहबत की कसं याद है मुझको मेरी उम्र की पहली वो घड़ी तेरी आँखों से कोई जां प्या था मने मेरी रग रग में कोई बर्क सी लहराई थी जब तेरे मरमरी हाथों को चुआ था मैंने आ मुझे फिर उन्ही हाथों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरी मुहबत की कसं मैंने एक बार तेरी एक जलक देखी है मेरी हसरत है के मैं फिर तेरा दीदा करूँ तेरे साए को समझ कर मैं हसी ताज महल चांदनी रात में नजरों से तुझे प्यार करूँ अपनी महकी हुई जुलफों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरे मुहाबत की पसं दोड़ता हूँ तुझे हर राह में हर महफिल में ठग गए है मेरे मजबूर तमना के कदम आज का दिन मेरी उमीद का है आखरी दिन कल ना जाने मैं कहा और कहा तु हो सनम दो घड़ी अपनी निगाहों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरी मुहाबत की पसं सामने आके जरा परदा उठा दे रुख से एक ये ही मेरा इलाज गम तनहाई है तेरी पुरकत ने परेशान किया है मुझको अब तो मिल जाके मेरी जान पे बन आई है दिल को भूली हुई यादों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरे महबूब तुझे मेरे महबूब फिल्म का गित था ये शकेल बदायूनी का लिखा नौशाद का संगीत मुहमद रफी की आवाज मुहमद रफी के सारे सुपर हिट गाने लेकर आए हैं आपके लिए रिन्बो रिवाइन कारिक्रम है ये और इसे आप सुन रहे हैं आकाश वाणी मुंबई के एफिम रिन्बो पर मैं मंदार हूँ आप सभी संगीत प्रेमी साथियों के साथ मुहमद रफी के पसंद दिदा संगीत निर्देशकों में एक नाम है नौशाद भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद नौशाद और मुहमद रफी दोनों ने भारत में ही रहने का फैसला किया नौशाद ने अधिकतर गाने मुहमद रफी से ही गवाए जब इन दोनों की बात चलती है तब कही गाने एक के बाद एक याद आने लगते हैं फिल्म लिडर का गीत तेरे हुसन की क्या तारीफ करू आदमी का गीत आज की रात मेरे दिल की सलामी ले ले कोहिनूर का मदूबन मेराधी का और गंगा जमुना का ये सुपर हिट गाना जो इसके बाद आप सुनेंगे फिर एक बार शकील बदाविनी का लिखा गीत लागा गोरी गुजरिया से नेहा हमार होई गवा सारा चवपट मोरा रोजगार लैन लड़ जएं हैं तो मनवा मा कसक होई बेकरी प्रेम का चुटी है पठा का तो धमक होई बेकरी नेन लड़ जएं हैं तो मनवा मा कसक होई बेकरी रूप को मन मा बसें बातों बुरा का होई है रूप को मन मा बसें बातों बुरा का होई है प्रेम की नगरी मा कुछ हमरा बिहक होई बेकरी नेन लड़ जएं हैं तो मनवा मा कसक होई बेकरी प्रेम का चुटी है पठा का तो धमक होई बेकरी नेन लड़ जएं हैं तो मनवा मा कसक होई बेकरी होई गवा मन मा मुरे तिरची नजर का हला गोरी को देखे बिना गोरी को देखे बिनान इंदियान आवे हमका फाँच लग है तो करजवा मा कसक होई बेकरी नेन लड़ जएं हैं तो मनवा मा कसक होई बेकरी आख मिल जए हैं सजनियां से तो नाचन लगी है आख मिल जए हैं सजनियां से तो नाचन लगी हैं प्यार की मीठी गजल प्यार की मीठी गजल मनवा भिगावन लगी हैं जाँच बजी हैं तो कमर या मा लटक होई बेकरी जाँच बजी हैं तो कमर या मा लटक होई बेकरी नैन लड़ जए हैं नैन लड़ जए हैं तो मनवा मा कसक होई बेकरी प्रेम का छुटी हैं पठा का तो धमक होई बेकरी नैन लड़ जब जड़ हैं तो मनवा भिगावन लटक होई बेकरी ओ नैना जब जड़ी है तो गया मन में कज़ग होई ले गरी मन ले गरी जे धो गर्या रामा के सा जादवार के मन ले गरी जो गर्या रामा के सा जादवार के महमद रफी के गीतों का जादु चला है आज की रेन्बो रिवाइन में और इस कारिक्रम को आप सुन रहे हैं आकाश वानी प्रेमी साथीयों के साथ। याद कर रहे हैं हम सभी संगित प्रेमी मौहमद एक बस में फिल्म आया गया बस ड्रैवर बने थे देवानन और बस की एक मात्र सवारी है साधना देवानन बस को एक सुनसान जगह पर ले जाते हैं और दोनों बस से उतर कर हरियाली में हसते-खेलते गित गाते हैं बलेक एंड वाइड फिल्म थी इस गित का फिल्मांकन बहुत सुन्दर है इसे लिखा है रोमेंटिक गितों के बाश्चा हसरज जैपुरी ने और संगीत शंकर जे किशन का है देवानन मुहमद रफी और शंकर जे किशन की एक साथ बात करे तो कुछ फिल्में जरूर याद आती है जैसे लव मैरेज जब प्यार किसी से होता है और ये 1962 में रिश्केश मुखरजी ने बनाई थी असली नकली हम सुनेंगे मुहमद रफी और लता मंगेशकर का ये यादगार डुएट देवानन और साधना पर फिल्माया तुझे जीवन की डोर से बांध लिया है बांध लिया है तेरे जुल्मों सी तम सर आखों पर तुझे जीवन की डोर से बांध लिया है तेरे जुल्मों सी तम सर आखों पर अब सरा कोई आए तो देखू नहीं कोई बहकाए हसके तो बहकू नहीं तोरे मतवारे नैनों ने जादू किया तेरी उल्फत सनम सर आँखों पर मेनी बदली में प्यार के प्यार दिया है प्यार दिया है तेरी खुश्यार हम सर आँखों पर मेरे जीवन के अनमिट कहान ये है तो मेरे तफदीर और जिन्दगान ये है तो मेरे जीवन के अनमिट कहान ये है तो मेरे तफदीर और जिन्दगान ये है तो लिये फिरते हैं सबसे चुपाए हूए लिये फिरते हैं सबसे चुपाए हूए तेरी खसवी रहं सर आँखों पर तुझे जीवन की दोर से बांध लिया है बांध लिया है तेरे जुल्मों सितम सर आँखों पर आखाश्वार्डी FM रेंबो ये राते फिर से आएंगी और चली जाएंगी गुन गुनाते लम्हों में जिन्दगी ठहर जाएगी गुजरे हुए कल की यादो से रूबरू करवाएंगी फास्ट फॉवर्ड जिन्दगी को फिर से रिवाइंड कराएगी रेंबो रिवाइंड हर रात 11 से देर रात 2 बजे तक सिर्फ 107.1 FM रेंबो पर म्यूजिकली यॉर्स पर में जिन्दगी लम्हों पर-धर्ण झाल तेरे हुसन की क्या तारिफ करूँ कुछ कहते हुए भी धरता हुँ कहीं भूल से तू न समझ बैठे के मैं तुझ से महाबत करता हुँ तेरे हुसन की क्या तारिफ करूँ कुछ कहते हुए भी डरता हुँ कहीं भूल से तू न समझ बैठे के मैं तुझ से महाबत करता हुँ मेरे दिल में कसक सी होती है मेरे दिल में कसक सी होती है तेरी राह से जब मैं घुजरती हु इस बात से ये न समझ लेना के मैं तुझ से महाबत करती हु तेरी बात मैं गेतों की सरगम कोई देख ले तुझ को एक नजर मर जाए तेरी आँखों की पसम मैं भी हूँ अजब एक दीवाना मरता हुँ ना आहें भरता हुँ कहीं भूल से तू न समझ बैठे के मैं तुझ से महाबत करता हुँ मेरे सामने जब तू आता है जी धक से मेरा हा जाता है मेरे सामने जब तू आता है जी धक से मेरा हा जाता है लेती है तमना अंगडाई लेती है तमना अंगडाई दिल जाने कहां खो जाता है महसूस होता है मुझको जैते मैं तेरा तम भरती हूँ इस बात से ये न समझ लेना के मैं तुझ से महाबत करती हूँ तेरे हुसन की क्या तारिफ करूँ कुछ कहते हुए भी डरता हूँ कहीं भूल से तू न समझ बैठे के मैं तुझ से महाबत करता हूँ लाजवाब भूल लिखे शकेल बदायुनी ने संगीत दिया नोशाद ने गाया मुहमद रफी और लदा मंगेशकर ने फिल्म लिडर का ये प्यार भरा गीताब सुन रहे थे रिन्बो रिवाइन का रिक्रम आप सुन रहे हैं और हम याद कर रहे हैं मुहमद रफी साहब को शमी कपूर को उनके करियर की उचाईयों तक पहुँचाने में मुहमद रफी और ओपी नईयर के गीतों ने एहम भूमिकानी भाई मदन मोहन के संगित में भी मुहमद रफी की आवाज बहुत सच्टी थी इन दोनों की जोड़ी ने तेरी आँखों की सिवा दुनिया में रखा किया है ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं तुम जो मिल गए हो जैसे ना भूलने वाले गाने बनाएं साट और सत्तर के दशक में मुहमद रफी ने संगितकार लक्षमिकान प्यारेलाल की संगित में जो गाने गाये उन्हें भी बहुत पसंद किया गया मुहमद रफी ने सबसे पहले लक्षमिकान प्यारेलाल की संगित में गाया था 1963 में फिल्म थी पारसमणी वही गाना इसके बाद लक्षमिकान पहरेलाल का संगीत गमें जिन्दगी के अंधेरे में हमने चराग मुहबत जलाए बुझाए वो जब याद आए बहुत याद आए आहटे जाग उठी रास्ते हस दिये ठाम कर दिल उठे हम किसी के लिए कई बार ऐसा भी धोका हुआ है जले आ रहे हैं वो नजर जुकाए वो जब याद आए बहुत याद आए वो जब याद आए बहुत याद आए वो में जिन्दगी के अंधे दे में हम ने चरागे मुहाद जलाए बुझाए वो जब याद आए बहुत याद आए जिसको लगने लगा आश्क बहने लगे जाने क्या क्या हमें लोग कहने लगे मगर रोते रोते हसी आगरी है ख्याल में आके वो जब मुश्कुर आए वो जब याद आए बहुत याद आए वो जुदा क्या हुए जिन्द देखो गई शम जलती रही राशनी हो गई बहुत कोशिशें की मगर दिल ना पहला कई साग छेरे कई गित गाए वो जब याद आए बहुत याद आए वो जब याद आए बहुत याद आए अपने जीवन में कई बेमिसाल गाने गाने वाले महांद रफी सहाब आज हम सारे संगित में भी उन्हें याद कर रहे हैं लतामंगेशकर और मुहमद रफी का ये गाना लक्षमी कान प्यारे लाल के संगित में हमने सुना 1963 की फिल्म पारसमनी का गित आए गरीब अपंग और समासेवी संस्थाओं के लिए रफी सहाब जीवन के आखिर तक अपना योगदान देते रहे कितने ही जरुरतमन निर्माताओं के लिए गीतकार संगितकारों के लिए उन्होंने मुफ्त या नगर्ने किमत पर गीत गा दिये ताकि उनका करियर बन जाए सच्चाई और खुदाई हमेशा उनके व्यक्तित वका हिसा रहे और यही पवित्रता उनकी आवाज में भी दिखाई देती थी लताम अंगेशकर के संग उन्होंने जो यादगार गाने गाये उनमें से ये भी एक गाना है जो इसके बात सुनेंगे आप इसे साहिर लुद्यानवी ने लिखा है और संगी दिया है रोशन ने प्रदीब कुमार और बीना रॉय पर फिल्माया गाना है फिल्म है 1963 की ताज महल है जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा रोके जमाना चाहे रोके खुदाई तुमको आना पड़ेगा जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा सबी अहल दुनिया ये कहते हैं हम से कियाता नहीं कोई मुलके अदम से आज जरा शान वफा देखे जमाना तुमको आना पड़ेगा जो आदा किया निवाना पड़ेगा ये माना हमें जासे जाना पड़ेगा पर ये समझलो तुमने जम भी पुकारा हमको आना पड़ेगा जो आदा किया वो निवाना पड़ेगा हमाते रहें हमाते रहेंगे मुहाँ पर के दस में निवाते रहें जाने वाना तुमका ज़रा फिर का शिकाना हमको आना पड़ेगा जो आदा किया निवाना पड़ेगा निवाना पड़ेगा हमारी तहाने हमारा पसारा हमेशा हमेशा कहेगा तकारा हमारा तेसी पड़ा तेसी पड़ा हमोहे आना पड़ेगा जो आदा किया अपो निवाना पड़ेगा निवाना पड़ेगा अकाश्वारी एफ-म रेंबो निवाना पड़ेगा ये राते फिर से आएंगी और चली जाएंगी गुन-गुनाते लम्हों में जिन्दगी ठहर जाएगी गुजरे हुए कल की यादों से रूबरू करवाएंगी फास्ट फॉवर्ड जिन्दगी को फिर से रिवाइंड कराएगी Rainbow Rewind हर रात ग्यारा से देर रात दो बजे तक सिर्फ 107.1 FM रेनबो पर मुजिकली यॉर्स छूले ने दो ना जुक होटों को कुछ और नहीं है जाम है ये छूले ने दो ना जुक होटों को कुछ और नहीं है जाम है ये उदरत ने जो हमको बख्षा है वो सबसे हसी एनाम है ये छूले ने दो ना जुक होटों को शर्मा के न यूही खोदे न रंगीन जवानी की घडियां बेताब धड़कते सीनों का अर्मान भरा पैगाम है ये छूले ने दो ना जुक होटों को कुछ और नहीं है जाम है ये छूले ने दो ना जुक होटों को अच्छों को बुरा साबित करना दुनिया के पुराने आदत है अच्छों को बुरा साबित करना दुनिया के पुराने आदत है इस मैं को मुबारक जीज समझ माना के बहुत बदनाम है ये छूले ने दो ना जुक होटों को कुछ और नहीं है जाम है ये पुदरत ने जो हमको बख्षा है वो सबसे हसी एनाम है ये छूले ने दो ना जुक होटों को साही मनवा दुख की चिंता क्यूं कताती है दुख तो अपना साती है साही मनवा दुख की चिंता क्यूं कताती है दुख तो अपना साती है सुक है इक चाहों ढलती पाती है जाती है दुख तो अपना साती है साही मनवा दुख की चिंता क्यूं कताती है दुख तो अपना साती है दूर है मनजिल दूर सही प्यार हमारा क्या कम है पग में काटे लाख सही पर ये सहारा क्या कम है हम रहा तेरे कोई अपना तो है सुक है एक चाहों ढलती पाती है जाती है दुख तो अपना साती है राही मनवा दुख की चिंता क्यों चताती है दुख तो अपना साथी है दुख हो कोई तब जलते है पठके दीप निकाहों में इतनी बड़ी इस दुनिया की लंबिया के ली राहों में हम राह तेरे कोई अपना तो है सुक है इक चाओ ढलती आती है जाती है दुख तो अपना साथी है राही मनवा दुख की चिंता क्यों चताती है जुख तो अपना साथी है ये था दोस्ती का गाना और उससे पहले हमने काजल का गाना भी सुना सारे के सारे गाने मौमद रफी साथ के जो आज हम चुनकर लाए हैं आप सभी संगित प्रेमी साथियों के लिए 1964 की फिल्म दोस्ती का एक और गाना सुनेंगे संगितकार लक्षमी कान प्यारे लाल उनके करियर की ये एक बेहद महतुपूर फिल्म रही है फिल्म के निर्देशक थे सत्यन बोस दोस्ती के मुख के कलाकार थे सुधिर कुमार और सुशिल कुमार इन्होंने फिल्म में दो अपाहिश दोस्तों के किरदार अदा किये थे दोस्ती में एक से बढ़कर एक गाने थे जो सभी की जुबाँ पर चड़ गए जाने वालो जरा मुड़ के देखो मुझे कोई जब राह न पाए राही मनवा दुख की चिंता क्यों सताती है सारे गाने हिट लेकिन सबसे ज्यादा जिस गीत को ख्याती मिली वो गाना इसके बाद हम सुनने वाले है कहा जाता है कि शुरू में ये गीत लता मंगिशकर गाने वाली थी मजरो सुल्तान पूरी ने बोल भी नाइका की दृष्टी से लिखे हुए थे लेकिन गीत की धुन सभी को इतनी अच्छी लगी कि इस गीत को फिल्म के नाइक पर फिल्माने का निरने लिया क्योंकि दूस्ती नाइक प्रधान फिल्म थी लता मंगिशकर का स्वर तो इस गीत में नहीं गुच पाया लेकिन मुहमद रफी की आवास कमाल कर गई चाहूंगा मैं तुझे पांज सवेरे फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं ना दूँगा चाहूंगा मैं तुझे सांज सवेरे फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं ना दूँगा आवाज मैं ना दूँगा चाहूंगा मैं तुझे सांज सवेरे देख मुझे सब है पता सुनता है तू मन की सदा मेरे यार तुझे का बार बार आवाज मैं ना दूँगा आवाज मैं ना दूँगा चाहूंगा मैं तुझे सांज सवेरे फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं ना दूँगा चाहूंगा मैं तुझे सांज सवेरे दर्द भी तुझे न भी तुझे न भी तुझे न भी तुझे दर्स भी तुझे न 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 आवाज मैं ना दूंगा चाहूंगा मैं तुझे साज सवेरे तिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं ना दूंगा आवाज मैं ना दूंगा आवाज मैं ना दूंगा आवाज मैं ना दूंगा बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है हवाओ राग निगाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है ओ लाली पूल की मेहंदी लगा इन गोरे हाथों में उतर आए घटा का जल लगा इन प्यारी आखों में सितारों मांग भर जाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है सूरज फिल्म का गीत हसर जैपूरी का लेखा शंकर जैकिशन का संगीत मुहमद रफी का गाया रफी साब के कुछ और बेमिसाल गाने आपके लिए पेश करेंगे रेंबो रिवाइन के तीसरे और आखरे हिस्से में भी स्टे ट्यून सुनते रहिए आकाश वाणी मुबई का एफ्यम रेंबो 107.1 मेगा हट्स पार